यह वीडियो आपके लिए है। मैं आपको सबसे अच्छा उपचार तैयार करना सिखाऊंगा जो केवल मिनटों में आपको राहत देगा। इस व्यंजन के लिए हमें एक ऑरेंज की आवश्यकता होगी, जिसे हम ऊपर के हिस्से से काट लेंगे और फिर हम उसके बीच में से पल्प निकाल देंगे। ऑरेंज कॉफ के लिए एक घरेलू उपचार है जिसकी बहुत अनुशंसा की जाती है क्योंकि यह एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी से भरपूर है। अब हम उसके खोल को हम हल्की आंच पर गर्म करेंगे। अब इसमें हल्का सा नमक डालेंगे। अब हमें हल्की सी हल्दी डालने की जरूरत है। अब इसे हल्का हल्का हिलाए ताकि सब कुछ मिक्स हो जाए। इस प्रक्रिया को उबलने के लिए छोड़ देंगे और यह कुछ ही सेकंडों में उबलना शुरू हो जाएगा। अब इसे चूल्हे से उतार लेंगे। 1 मिनट के लिए ठंडा होने दें। अब इसमें 1 चम्मच शहद डालें। इसे सुबह और रात में 3 दिन तक लें। कॉफ और खांसी कुछ ही दिनों में